जी व्यूवर्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग सब? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। व्यूवर्स, आज हमने एक बात की पीपीआरसी की है जिसमें ये आउट ऑफ बात हैं बाइसन के पॉइंट, और इसके बाद ये कमोड और शावर और ये गीज़र के पॉइंट है। व्यूवर्स, हम इनको प्लस्तर कर रहे हैं पॉइंटों को, ताकि इसका फ़ायदा ये है कि जब हम पॉइंटों को एंड करते हैं ना, तैयारी लगाते हैं, जब हम टूटियाँ वगैरह या कमोड वगैरह, तो उस वक्त ये पॉइंट हिलते नहीं, अपनी जगह से टाइट रहते हैं, जिससे टूटियाँ अच्छी लगती हैं और मज़बूती रहती है इनकी।